नमस्कार साथियों, मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग, सभी साथी, सभी दोस्तगण अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और हेल्दी होंगे। तो मैं आज आप सभी लोगों को इस WCM हेल्थ चैनल के माध्यम से एक ऐसी आयुर्वेदिक दवा को बताने जा रहा हूँ जो 21 प्रकार की जड़ी बूटियों से तैयार अस्थमा एवं एलर्जी के गुणकारी औषधि में रामबाण काम करती है। तो इससे पहले मैं आप सभी साथियों से विनम्र निवेदन करता हूँ कि इस वीडियो को अंत तक देखें और पूरा देखें, जिससे आपको सभी जानकारियाँ मिल सकें। तो मैं आगे ले चलता हूँ सभी साथियों को इस अचूक रामबाण औषधि के बारे में बताने के लिए। तो इससे पहले सभी साथियों से मैं विनम्र निवेदन करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, जिससे कि हमारा एक मनोबल बढ़े और आपके सामने अच्छी अच्छी वीडियो और दवाओं के बारे में हम बता सकें और हमारे नोटिफिकेशन आप सभी साथियों तक पहुंच सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। हम आप सभी लोगों के सामने के 21 प्रकार की जड़ी बूटियों से तैयार अस्थमा एवं एलर्जी की गुणकारी औषधि के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसका नाम है श्वासकास। दोस्तों, ये वो अचूक रामबाण दवा है जो कैसी भी एलर्जी हो, चाहे सर्दी की एलर्जी हो, चाहे धूल की एलर्जी हो, पुराने से पुरानी खांसी हो, चाहे फेफड़ों में जमा हुआ कफ हो, अस्थमा हो, चाहे फेफड़ों से संबंधित कोई भी परेशानी या बीमारी हो, सांस लेने में तकलीफ होती है, ऐसी 21 प्रकार की जड़ी बूटियों को आप देख लीजिए। आपके सामने ये पाउच है। इस पाउच के अंदर दोस्तों एक 16 बटी और 16 पुड़ियाँ हैं इसके अंदर, जो कि 8 दिन की दवा है। और 8 दिन में आप कितने भी भयानक खांसी हो, चाहे एलर्जी हो, चाहे सांस की प्रॉब्लम हो, सांस लेने में तकलीफ हो, आपको तुरंत रिलीफ मिलता है और आपको आराम मिलता है। और 3 महीना कम से कम इसका कोर्स जो व्यक्ति कर लेता है, उसको जड़ से खत्म इन समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। तो दोस्तों, मैं आपको इन सारी चीज़ों से अवगत कराना चाहता हूँ कि ये परहेज थोड़ा सा करें, जिससे कि आप इन समस्याओं से छुटकारा मिल सके। आप भुनी हुई, तली हुई, कच्चा चार और खट्टी चीज़ें से बचाव रखें, जिससे आप सही हो सकें। खाना खाने के बाद में 1 पुड़िया 1 बटी सुबह शाम आपको ताज़े पानी के साथ या गुनगुने पानी के साथ आप लोगों को खाना है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा गुनगुने पानी से खाएं तो रिजल्ट 100% बहुत अच्छा आता है। तो दोस्तों, आप हर तरीके की एलर्जी, सर्दी, खांसी, जुकाम, धूल की एलर्जी या नाक से पानी आना, बार बार छींकें आना, बार बार जुकाम होना, फेफड़ों से परेशानी, इन सारी समस्याओं से छुटकारा पाना है तो इन सभी का ये रामबाण इलाज है।
तो इसका प्रयोग जरूर करें, अवश्य करें, जिससे आप हमेशा के लिए इन चीज़ों से, इन बीमारियों से आपको छुटकारा मिल सके। नमस्कार साथियों, धन्यवाद।